हेलो फ्रेंड्स, ये है मेरा चेस्ट का प्लान। तो ये देखो कितना बुशी सा लग रहा है। अगर आपको भी ऐसा बुशी सा बनाना है तो आपको एक जो टिप है मैं वो बताऊंगी। इसको आपको क्या करना है, ये जो ऐसे पत्तियां निकल के आते हैं उसके जो टिप के दो पत्तियां रहती है उसको ऐसे टोन करने देना है, यानी काट देना है। ऐसे करते थे। फिर इधर और दो ऐसे ब्रांच निकल के आएगा और आपका जो प्लांट है वो बुशी सा बनते जाएगा। इसको मैंने करीबन 2 साल पहले लगाया था और ये बोनसाई के लूज के साथ साथ ऐसा बुश भी होता जा रहा है। इसको मैंने छोटी सी कटिंग से लगाया था। ये देखो इधर जो मैंने कटिंग ऐसे ही डाल के रख दी थी। ये देखो मैं दिखाती हूँ आपको। इसको भी रूटिंग आ गई है, टूट गया। ये देखो इसको भी ये रूटिंग जो है आ गई है। इसको कटिंग से आप आसानी से भी लगा सकते हैं। धन्यवाद।